आगरा ब्रेकिंग। आगरा शहर में हुई मूसलाधार बारिश ने मचाई तबाही। ताजमहल के पास स्थित शिल्पग्राम की छत गिरी। छत गिरने की आवाज से आसपास के लोग दहशत में। बड़ा हादसा टला। गनीमत रही कि हादसे के वक्त कोई मौजूद नहीं था। शिल्पग्राम में देसी विदेशी पर्यटकों का आना जाना आम बात है। हर साल ताज महोत्सव के दौरान रिपेयरिंग होने के बावजूद भी हादसा जांच का विषय।